रुख करेंगे सीधे पंजाब विधानसभा का। पंजाब विधानसभा की सीधी तस्वीर आपको दिखाते हैं। एडिशनल अमाउंट नेसेसरी एंड नाउ 46 लाख पंजाबी फैमिलीज आर गेटिंग दिस फैसिलिटी। हेल्थ इंश्योरेंस कवर ऑफ 5 लाख इज प्रोवाइडेड टू ऑल दी बेनिफिशरीज। 818 हॉस्पिटल्स आर एम्पैनल्ड। 68,147 लाख पेशेंट्स हैव ऑलरेडी रिसीव ट्रीटमेंट एट अ कॉस्ट ऑफ 778 करोड़। ट्रीटमेंट ऑफ 1574 प्रोसीजर्स covered in the year 2020-21 as against 1396 in the previous year. Health and wellness clinics have been operationalized, 2,476 of them. An additional 800 health and wellness clinics will be operationalized by 31st March. And telemedicine facility introduced in 400 health and wellness clinics. More than 71 lakh patients have availed OPD services in these clinics. 8 clinics I've already mentioned. New medical colleges are coming up. The medical college at Mohali will be operationalized during 2021. It is named as Dr. B.R. Ambedkar State Institute of Medical Sciences. 4 more new medical colleges are being established at Gurdaspur, Kapurthala, Hoshiarpur and Malerkotla. In addition, Advanced Center for Virology will be set up at Mullapur, Mohali with central assistance, and a satellite center of PGI Chandigarh is being established at Ferozpur. Local government, urban environment improvement program, an umbrella program to improve the civil infrastructure in the cities. In phase 1, 300 crores. In phase 2, we are spending 1,098 crores. Canal-based drinking water schemes, Amritsar, Ludhiana, Patiala and Jalandhar are going to get river water for drinking rather than tube well water. Amritsar, it's being at a cost of 1,156 crores, Ludhiana at 1,242 crores, Patiala at 309 crores and Jalandhar at 485 crores. HUDCO assistance from municipal sewage systems, 1,540 crores being availed from HUDCO to fund 133 municipal sewage projects. Amrut project allocation of rupees 2,785, smart cities 3,000 crores allocation. We have now enacted the Punjab Slum Dwellers Proprietary Act 2020, which will ensure civic amenities for about 60,000 slum dwellers living in 89 slums in 23 cities in the state, besides granting them proprietary rights. Revenue proprietary rights to small and marginal farmers for farmers and landless workers who are in the cultivating possession of government land. For 12 years or more, we have enacted the Punjab Welfare and Settlement of Landless, Marginal and Small Occupant Farmers Allotment of Land Act 2020. The Act aims to provide ownership rights to the said occupants on payment of a minimal price. Smart Village campaign, we have in phase 1, we have spent 835 crores, and in phase 2 now, 2,775 crores has been approved. Manrega workers generated 977 lakh many days since 2017. Works of 3,121 crore completed since 2017 with a yearly average of 780 crores, as against a yearly average in the previous government of 244. So we have about three times that. And 1,748 lakh households issued job cards. Mr. Speaker, sir, we have decided to introduce a new scheme entitled Har Ghar Te Pakki Chhat. We wanted to do this in the year 2021, but unfortunately, due to COVID, it could not be achieved. This year, I am sure my finance minister will find some resources for the poor to give them financial assistance for concrete roofs for their respective houses. I am sure this is something that everyone will appreciate. The rural drinking water schemes. To achieve this object, we launched Har Ghar Pani, Har Ghar Safai Mission and spent 1,450 crores on the development of rural drinking water supply and sanitation in the last 3.5 years. We have also constructed 3.9 lakh toilets during the last 4 years, as against 1.57 lakh toilets constructed during the previous 10 years of this last government. The state is now free from open defecation, both in rural and urban areas.
This is welfare of our underprivileged and OBCs, etc. And the government has decided to increase reservation for OBCs in educational institutions from 12% to 15%, increase reservation for SCs from 15% to 30% in all government schemes, and 10% reservation for economically weaker sections in direct recruitment in civil posts and services in the government of Punjab by letter number so and so. Women empowerment. 50% reservation of women in elections to urban and local bodies. We've just had elections, everyone knows this. Nearly 65,000 women panchas and sarpanches and 1,050 municipal councillors have been elected in the elections of panchayats and the municipalities. These elected women representatives are now part of the decision-making for the process and for the development of local and contextually relevant infrastructure in all villages and towns. 33% reservation for women in government jobs. And Mata Tripta Mela Yojana launched, wherein new initiatives would be taken by the state to cover the aspects which are either remain uncovered or are partially covered under any agreement. Now I will just sum up, Speaker Sahib. As I'm concluding, I would like to just put in perspective what I have said. I know it's difficult to follow so much in a very sort of a manner unless you are noting it down. But in conclusion, some of the highlights of our achievements. The Honorable Government has rightly summed up the outcome of our pro-poor policies and programs. I would like to reiterate these as follows. Free power, 14.23 lakh farmers. Free and subsidized power, 24.31 lakh domestic consumers. Subsidized power, 1,38,000 lakh industrial consumers. Free health insurance, 38 lakh families, which is 68% of the state's population. Social security pensions, 50 lakh old age, widows and disabled pensions. Subsidized rations, 1.55 crore persons, including 9 lakh persons funded by the state. Coverage of women-headed households, about 7.5 lakh. Coverage of persons with disabilities, 7 lakh persons. Smartphone, 1,74,000 youth. Debt relief, 5.47 lakh farmers so far. Debt relief to farm workers, 2.885 lakh farm workers. So in addition, contextual and local relevant infrastructure has been developed in almost all villages and towns of the state. Speaker Saab, I'm aware that we need to do more and we will do more for the poor and needy of the state. We have noted every genuine concern expressed by the members of this House and would make every possible effort to meet aspirations of the people of Punjab. On my behalf and on behalf of my government, I would like to assure the people of Punjab through this August House that we would fully protect their future of the state at any cost. We would ensure peaceful coexistence. We would save lives and livelihood of all Punjabis against all odds of situation that may be thrust upon us. We would reach out to every needy person to alleviate his economic miseries and provide them with due benefits under the socio-economic program of the government. We would empower youths of the state by enabling them to stand on their own feet. We would ensure adequate food and shelter at affordable prices for all deserving populations of the state. And we would develop every village and town of the state in a manner that everybody gets an equal opportunity to live in a quality life of the state. However, this would need some more time, and I'm sure that people of Punjab are conscious of this. With these words, Speaker Sahib, I commend to this August House all to unanimously pass the motion of thanks to the Honorable Governor for his address on the 1st of March, 1921. Jai Hind. कमर संधू जी आ माइक नहीं. हाँ जी स्पीकर साहब ताड़ी मार्फत मैं सीएम साहब नू एक रिक्वेस्ट
जबकि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह अपनी सरकार की उपलब्धियों को बता दे रहे थे और जिस तरीके से वो बता रहे थे कि हमने किस तरीके से काम किया है प्रदेश भर में अभी तक, और इसी तरीके से उन्होंने ये भी बताया कि ओबीसी के लिए भी आरक्षण को बढ़ाया जाएगा, हर घर पानी और हर घर सफाई, इस तरीके की जो मुहिम चलाई हुई है, जो अभियान चलाए हुए हैं, उनको भी आगे बढ़ाने की बात कही है, और महिलाओं के लिए भी, खासतौर पर महिलाओं को सशक्त करने के लिए, युवाओं को सशक्त करने के लिए क्या कुछ कदम उठाए गए हैं और क्या कुछ आगे कदम उठाए जाने हैं उसके बारे में भी मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह जानकारी दे रहे थे। पंजाब विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है और जिस तरीके से हंगामा भी देखने को मिला है सदन में, और सभी जो अकाली दल के विधायक हैं उनको सस्पेंड भी किया गया है, लेकिन अब जब पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह संबोधित कर रहे थे तो वो तमाम जो जानकारियां हैं वो दे रहे थे। और चलिए बढ़ेंगे अगली खबर की तरफ। किसान आंदोलन के बीच हरियाणा में भी आज से बजट सत्र जो है वो शुरू हो गया है। विधानसभा के बजट सत्र में कांग्रेस ने मनोहर लाल की सरकार को घेरने की पूरी तैयारी की और 12 दिनों तक चलने वाले इस सत्र के हंगामेदार रहने के पूरे आसार हैं। बजट सत्र के पहले ही दिन किसानों के मुद्दे पर सत्तापक्ष और विपक्ष में टकराव देखने को मिला और राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य के अभिभाषण के बाद विपक्षी नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बीजेपी जेजेपी गठबंधन की सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव विधानसभा स्पीकर को दिया है। और इससे पहले नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में कांग्रेस विधायकों ने कृषि कानूनों के समर्थन में विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान कांग्रेस विधायकों ने बाजू पर काली पट्टी और चेहरे पर काले रंग के मास्क पहनकर के पैदल मार्च किया और विधानसभा परिसर में दाखिल हुए। दरअसल विपक्ष ने पहले से ही बजट सत्र में किसानों और महंगाई के मुद्दे को उठाने का ऐलान किया था। दस तारीख का समय दिया है स्पीकर साहब ने अविश्वास प्रस्ताव पर, आप सहमत हैं उससे या उससे पहले चर्चा चाहते हैं? जी तो सर, ये सर सत्र की चर्चा लंबी हो इसी सत्र को बढ़ा दिया गया है, हम चाहते हैं लंबी जी, तो तमाम मुद्दे उन पर विपक्ष को मौका मिलेगा सर इस सत्र की अवधि में? जी प्राइवेट मेंबर बिल रिजेक्ट हुआ है, उस पर क्या कहेंगे? बात करें जी क्योंकि ये सब यूनिट है उसकी तो बात नहीं करें, हम तो एपीएमसी के खिलाफ कोई आज जो मार्च अभी आप कर रहे हैं महंगाई के साथ साथ क्या मुद्दे हैं? अभी तो गवर्नर से हमारे को जा रहे हैं और जो महंगाई का भी करेंगे। आज तो जो गवर्नर साहब हमने आग्रह किया था जी किसान चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। चाहे सियासत की हो या सरकार की, खबर चाहे भ्रष्टाचार की हो या गुनहगार की, दिन भर में क्या रहा देश जगत का हाल, किस मुद्दे ने बनाई किसकी सरकार, रखते हैं हम सब पर नजर, पहुंचाते हैं हम हर खबर, हम हैं ANB News। क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती, भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता? दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है, मेन बात है खाया पिया लगना। और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे? इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयुर्वेदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंत्र को, आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है, ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड़ आपके शरीर को लगे, आपकी भूख बढ़े,
खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बढ़े, ताकत बढ़े, चेहरे पर नूर आए और आप मोटे तगड़े खूबसूरत पर्सनैलिटी के मालिक बन जाए। ये दवा पूरी तरह से आयुर्वेदिक होती है। इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुष्प्रभाव नहीं होता। लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और पहले 15 दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा। सिर्फ 650 रुपए की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे 011-4545-4545 पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। ब्रेक से पहले हम चर्चा कर रहे थे हरियाणा के बजट सत्र को लेकर के। इसी पर अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता अभिषेक तक्षक हमारे साथ जुड़ गए हैं। अभिषेक तक्षक, क्या कुछ जानकारी है फिलहाल विधानसभा के बजट सत्र को लेकर के? जी बिल्कुल, देखिए बजट सत्र जो है दोपहर दो बजे से जो शुरुआत हुई है, इसकी शुरुआत जो है कांग्रेस के विरोध प्रदर्शन के साथ हुई है। कांग्रेस ने जो पैदल मार्च निकाला, बढ़ती जो महंगाई है और वो तीनों कृषि कानून और कानून व्यवस्था जो इस समय हरियाणा की बिगड़ी हुई, इसको लेकर जो है कांग्रेस का जो पैदल मार्च था उसमें उन्होंने सरकार विरोधी नारे वाली जो तख्तियां हाथों में पकड़ी हुई थी और वहीं जो मुंह पे काले रंग के जो है मास्क और हाथ के ऊपर जो है काले रंग की जो पट्टी बांधकर उन्होंने पैदल मार्च जो है विधानसभा परिसर तक निकाला। तो इस समय जो नेता विपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उनका साफ तौर पर ये कहना था कि जो ये तीनों कृषि कानून है जो इनका ये विरोध जो है कांग्रेस कर रही है, इनको जो सरकार केंद्र सरकार को वापस लेनी चाहिए क्योंकि ये किसानों के किसी भी तरह से हक में नहीं है और उनको नुकसान पहुंचाने वाले कानून। और वहीं प्रदेश की कानून व्यवस्था लगातार जो है बिगड़ती जा रही है और वहीं जो लगातार पेट्रोल और डीजल के दाम हैं उनमें लगातार इजाफा हो रहा है और इससे जो महंगाई दर जो है वो बढ़ती जा रही है। हर जो सामान है वो उसके जो मूल्यों में बढ़ोतरी हो रही है, तो इसी को लेकर जो है ये विरोध प्रदर्शन निकाला गया। और उसके बाद जो है सदन की जो कार्रवाई है राज्यपाल के अभिभाषण के साथ शुरू हुई। अभिभाषण राज्यपाल ने कुछ अंश पढ़े और उसके बाद उन्होंने कहा कि इसको पढ़ा जाए, पढ़ा समझा जाए। उसके बाद जो है शोक प्रस्ताव जो है मुख्यमंत्री द्वारा पढ़ा गया और उसके बाद जो नेता विपक्ष उनकी ओर से जो किसानों ने जो किसान आंदोलन के दौरान जो अपनी प्राण अनुछावर किए या फिर जिनकी मौत हुई है उनको लेकर जो है पटल पर उनका नाम रखा और उनके लिए शोक प्रस्ताव पढ़ा। और अब जो है सदन की कार्रवाई जो है जारी है और वो इसी दौरान जब राष्ट्रीय गान जब शुरू हुआ तो उस समय जो कांग्रेस विधायक थे उनकी ओर से काली पट्टी जो बांधी गई थी उसका जो है गृह मंत्री अनिल विज ने विरोध दर्ज किया कि यह है जो राष्ट्रीय गान के दौरान जो है कांग्रेसी विधायकों ने जो काली पट्टी बांधी है, ये राष्ट्रीय गान का अपमान है और एक भारतीय होने के नाते इस तरह का जो कदम जो कांग्रेसियों की ओर से उठाया गया वो एक निंदनीय कदम है। जी, इसके अलावा अगर बात की जाए सदन में कोई हंगामा तो देखने को नहीं मिला? जी, अभी सदन की जो कार्रवाई है अभी जारी है और काफी लंबा समय है। 18 तारीख तक जो ये सदन चलेगा और 12 को बजट पेश होगा तो जरूर इसमें हंगामा देखने को मिलेगा क्योंकि कांग्रेस जो है। बिल्कुल बिल्कुल अभिषेक, बिल्कुल तमाम जानकारी देने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। केवल ढिंगरा हमारे साथ जुड़ गए हैं कांग्रेस से। केवल जी, आपका स्वागत है एनबी न्यूज पर। नमस्कार जी। केवल जी, क्या कुछ जानकारी, किस तरीके से तैयारी कर रहे हैं आप ताकि सरकार को घेरा जाए, क्योंकि अभी तक तो सदन में सब कुछ ठीक ठाक है, शुरुआत में हमने जरूर विरोध प्रदर्शन किया। देखिए, अगर हम अपनी बात रख रहे हैं और अविश्वास पत्र जो हमने रखा है आज उसमें, तो उसमें 10 तारीख का टाइम दिया गया है कि उस दिन चर्चा होगी। तो पार्टी का सदन तो हम चलाने के लिए पहले ही इच्छुक थे, लेकिन मुख्यमंत्री और जो पार्टी के लोग ये कह रहे थे कि ये सदस्य चले जाएंगे, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, तो हम सदन को चलाना चाहते हैं और सदन के बीच में अपनी बात पुरजोर तरीके से रखना चाहते हैं और अविश्वास के लिए भी बात रखना चाहते हैं, जिस तरह से तीन कानून जो है उनके ऊपर भी बात रखना चाहते हैं। और ये बात भी रखी गई है ऑलरेडी कि जो हमें अविश्वास पत्र है उसके ऊपर चर्चा हो और वो चर्चा का टाइम जो है अब शायद 10 मार्च रखा है। जी, 10 मार्च को अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होगी, उसके लिए आपने क्या कुछ तैयारी की है? क्या जेजेपी के विधायकों से या फिर जो निर्दलीय विधायक जो सरकार के समर्थन कर रहे हैं उनको अपने अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में समर्थन करने के लिए आपने कोई बातचीत की उनसे? नहीं, देखिए इसमें क्लैरिटी आ जाएगी कि वो लोग किस
किसानों के हक में बोलते हैं, चाहे वो जेजीपी की है चाहे इंडिपेंडेंट है, अगर जो भी लोग चाहे या बीजेपी के विधायक हैं, जो लोग ये किसानों के हक की बात करते हैं और वहां पे जब उसकी वोटिंग हो या उसके बारे में चर्चा हो तो उनका रुख स्पष्ट हो जाए कि वो किस तरफ खड़े हैं किसानों के साथ। लेकिन आपकी तरफ से कोई कोशिश नहीं है, आपकी तरफ से कोई कोशिश नहीं की गई? कोशिश क्यों नहीं, हमने तो अविश्वास पत्र लाया है और हम भी तो ये बात रख रहे हैं कि जो लोग दो रुख अपना रहे हैं उनके जो है बेनकाब करने के लिए ही सारी चीज रखी जा रही है। जी बिल्कुल, प्रवीण अत्रे हमारे साथ जुड़ गए हैं भारतीय जनता पार्टी से। प्रवीण जी आपका स्वागत है एनबी न्यूज पर। धन्यवाद प्रवीण जी। क्या लगता है जिस तरीके से विरोध चल रहा है हरियाणा में किसानों का, उसको देख करके लगातार दबाव भी बनाया जा रहा है अपने जनप्रतिनिधियों पर, कि आप बीजेपी के कुछ नेता भी खिसक जाएंगे? देखिए पहले तो मैं इस बात को दुरुस्त करूंगा, किसानों का विरोध नहीं है, कुछ विपक्षी दलों के द्वारा प्रायोजित विरोध है और उसी प्रायोजित विरोध की वानगी है जिस अविश्वास प्रस्ताव का आप जिक्र कर रहे हैं। समझना हमें ये है कि ये अविश्वास प्रस्ताव G23 के द्वारा दिया जा रहा है, क्योंकि कांग्रेस का अविश्वास प्रस्ताव, मैं इसको इसलिए नहीं कह रहा हूं, हालांकि मैं कल भी ये बात बोली थी कि जिस तरह से कांग्रेस के हरियाणा प्रभारी विवेक बंसल ने कल मीडिया में ये बोला कि G23 के नेता मौका प्रस्त हैं, G23 के नेता जो है प्रेशर पॉलिटिक्स कर रहे हैं। और तो और आपकी भी जानकारी में डाल दूं, कल एक चैनल पे कांग्रेस के प्रवक्ता ने तो यहां तक बोला कि भूपेंद्र हुड्डा की G23 के अंदर संलिप्तता की वजह से भूपेंद्र हुड्डा को अब विदाई ले लेनी चाहिए। प्रवीण जी माफी चाहूंगा लेकिन आपको टोक रहा हूं बीच में। G23 के बारे में तो ये भी कहा जा रहा है कि G23 के जो नेता है वो बीजेपी की बी टीम है और वो कांग्रेस को खत्म कर रहे हैं, यानी कि बीजेपी के कहने पर ही अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है। देखिए अब आप मैं वही कहना चाह रहा था कि जिस पार्टी के नेताओं का अपने नेताओं पे विश्वास नहीं साहब, वो कैसे अविश्वास प्रस्ताव ले आएगी? आप खुद देखें, इनके खुद के विधायकों के उस अविश्वास प्रस्ताव पे सिग्नेचर नहीं है। और मैं कल भी ये बात कह रहा था कि जो हुडा साहब ये बार बार अविश्वास प्रस्ताव की बात कर रहे हैं, कांग्रेस के विधायक, ये मेरा आकलन है, कांग्रेस के विधायक इसके विरुद्ध मतदान करेंगे। प्रवीण जी एक बार नाम बता दीजिए, क्योंकि केवल जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे पूछ लेंगे क्या उन विधायकों ने सिग्नेचर नहीं किया? सिग्नेचर नहीं है, कुलदीप बिश्नोई के सिग्नेचर नहीं है। केवल जी ढींगरा जी जानते नहीं है? केवल जी देखिए सभी के सिग्नेचर है। आपको ये मैं कहना चाहूंगा कि अगर किसी एक आदमी के सिग्नेचर नहीं है तो विधानसभा के अंदर तो सारी बात क्लैरिटी में आएगी ना, लेकिन टोटल आदमियों के सिग्नेचर उसके ऊपर हैं, बाकी अगर किसी का नहीं होगा सिग्नेचर तो भी वो वहां पे विधानसभा के अंदर 90 का हाउस है और 90 के हाउस में क्लैरिटी हो जाएगी कि कौन आदमी किसान के साथ खड़ा है, कौन आदमी उसके विरोध में खड़ा है, तो ये क्लैरिटी होनी चाहिए। ये कह रहे हैं कि इसका साइन नहीं है, ये बरगलाने की कोशिश भाजपा की रहती है, लेकिन भाजपा के लोग जो किसानों के समर्थन में और हकों में बोल रहे थे उनका विधानसभा के अंदर भी क्लियर हो जाएगा और जेजेपी के विधायकों का भी, जो बाहर कह रहे हैं कि हम किसानों के साथ खड़े हैं और अंदर कह रहे हैं कि हम जो है वो उसमें अंदर जब उसकी बात स्पष्ट हो जाएगी कि वो किधर खड़े हैं। तो इसलिए अविश्वास पत्र कांग्रेस की तरफ से लाया गया है, क्योंकि आपको पता होगा कि जेजेपी के विधायक इस तरह से जब चुनाव में थे पिछली बार तो चुनाव में वो बात कर रहे थे बीजेपी के अगेंस्ट, और आप जो है उन्हीं मुद्दों पे आप बीजेपी के हक में जो है उनकी गोदी में बैठ गए और सरकार बनाई, तो आज उनके जो क्लैरिटी है आज उनकी फिर दोबारा से एक क्लैरिटी। प्रवीण अत्रे जी क्या कोई बिल्कुल भी दबाव महसूस नहीं हो रहा आपको, क्योंकि पहले कुछ जो निर्दलीय विधायक है वो आपको पहले ही इस किसान वाले मुद्दे पर पहले ही आपका साथ छोड़ चुके हैं, अभी भी बिल्कुल आपको कोई दबाव नहीं महसूस हो रहा? जहाँ तक दबाव की बात है आप देखेंगे भूपेंद्र सिंह हुड्डा को मुंह की खानी पड़ेगी, लेकिन मैं फिर दुरुस्त कर देता हूँ कांग्रेस के प्रवक्ता को कि उस अविश्वास प्रस्ताव पे कुलदीप बिश्नोई और किरण चौधरी के सिग्नेचर नहीं है, और ये बात स्वयं बीबी बत्रा जो कांग्रेस के विधायक है उन्होंने मीडिया में बताई है। इसलिए यहाँ पे कांग्रेस के प्रवक्ता अगर बहस करने आते हैं तो अपने आप को अपडेट करके आया करें। तो प्रवीण जी वो तो कह रहे हैं ना इस बात को, वो तो इस बात को कह रहे हैं, वो अपडेट है इस बात से कि अगर एक दो लोगों के सिग्नेचर नहीं है तो पटल पर पता चल जाएगा। देखिए वही मैं कह रहा हूँ, बार बार एक बात कह रहे हैं कि ये देखना है कि कौन किसानों के साथ है, कौन किसान,
साहब अगर आप किसानों के साथ होते, 10 साल आप सत्ता में रहे, 17,000 एकड़ जमीन लूट के खा गए किसानों की, आप बिल्डरों को दे दिया आपने, ये किसानों का साथ था। कृषि क्षेत्र को मात्र 2,000 करोड़ रुपए की आवंटन करते रहे बजट में, जबकि वर्तमान सरकार ने 6,450 करोड़ रुपए का आवंटन किया, क्या ये किसानों का साथ था? ना आप किसान की सरसों खरीदते थे, ना आप किसान का बाजरा खरीदते थे, ना किसान का मक्का खरीदते थे, क्या ये किसानों का साथ था? और तो और, किसान की MSP आपने सरसों पे नहीं बढ़ाई, बाजरा पे नहीं बढ़ाई, आपने सूरजमुखी पे नहीं बढ़ाई, धान पे आपने 2008 के अंदर 10 रुपए बढ़ाए, 2009 के अंदर 10 रुपए बढ़ाए, उसके बाद आपने धान की MSP नहीं बढ़ाई, क्या ये किसानों का साथ था? मैं जानना ये चाहता हूं कि आपके राज्य में किसानों को यूरिया के लिए लाइनों में लगना पड़ता था, किसानों पे डंडे चलते थे, क्या वो किसानों का साथ था? किसान सिंचाई प्रणाली के अंदर किसान लगातार पानी की मांग करता रहा, दक्षिण हरियाणा का किसान विशेष तौर पे कि तेल तक पानी पहुंचे, 10 साल आपने कुछ नहीं किया, वर्तमान सरकार ने तेल तक पानी पहुंचाया 35 सालों में पहली बार, और आप कहते हैं किसानों का साथ। अरे साहब, किसान आपके चेहरे को पहचानता है? केवल जी, केवल जी, बीजेपी ने तो ये साबित कर दिया कि वो किसान हितैषी है, भले ही किसान सड़कों पर है। केवल जी, एक छोटा सा कमेंट चाहूंगा आपसे, वक्त की कमी है। अंदर जिस तरह से किसान विधायक जो है, किसान जो बीजेपी के विधायक जो अगर इस इलाके में जाते हैं, मीटिंग करते हैं, तो किसान उनको मीटिंग क्यों नहीं करने देते? मुख्यमंत्री को उतरने क्यों नहीं देते? उनको काले झंडे क्यों दिखाते? बिल्कुल बिल्कुल केवल जी, बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए। प्रवीण जी, आपका भी बहुत शुक्रिया मेरे साथ बातचीत करने के लिए, चर्चा करने के लिए। लेकिन अब देखना होगा कि 10 तारीख को जब अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होगी तो क्या होगा। इस बुलेटिन में बस इतना ही, आप बने रहिए ANB न्यूज़ के साथ।